देखिए दोस्तों, अच्छे से इसे क्लीन कर चुके हैं। अब चलते हैं इसका बॉटम और ग्रीस छर्रे को लाने का। यह छर्रा दोस्तों हेलो दोस्तों, आज मिनर का बॉटम सेट इसको उस साइकिल में डालने वाले हैं दोस्तों। उस बॉटम सेट को इसे एक बार खोल के देख लेते हैं दोस्तों कैसा है। स्टील का है दोस्तों, बेस्ट है। हेलो दोस्तों, आप लोगों का मेरे वीडियो में स्वागत है। आज हम लोग साइकिल का बॉटम सेट चेंज करेंगे, जो आप लोग घर पे कर सकते हो दोस्तों। तो बिना स्किप करे हमारी वीडियो को देखिए दोस्तों, एक एक कण को, क्योंकि आप लोग घर में करने वाले हो। तो घर में करने के लिए आप लोग को पूरा देखना चलना पड़ेगा। इस साइकिल का इसको पूरा खोलना पड़ेगा दोस्तों, गियर को। चलो खोलते हैं। पूरा देखो दोस्तों, हिल रहा है। इसी को नया चेंज करने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। बाहर निकालेंगे दोस्तों, ठीक है। क्या है ना, इसको क्वार्टर पिन बोलते हैं। इसका बोल्ट को खोल दिए। अब इसके बाद हथौड़ी मार के इसको निकालूंगा। देखिए दोस्तों, निकल गया है, ठीक है। उसके बाद इसको गियर को बाहर कर देते हैं दोस्तों। इसको यहाँ बगल पे रख दो। उसके बाद उसके उस पार को खोलेंगे दोस्तों, इसको, ठीक है दोस्तों। इसको खोलने के बाद फिर इसका बोल्ट खोलेंगे बॉटम का, ठीक है दोस्तों। इसका भी क्वार्टर बाहर निकाल दो दोस्तों, वहाँ में रख दो। फिर इसको बाहर निकाल दो। बाहर निकाल के इसे साइड पर रख दो दोस्तों। अब इसको खोलेंगे दोस्तों, बोल्ट को छीनी हथौड़े के मदद से दोस्तों, ठीक है। आप लोग यहाँ से छीनी लगाकर हथौड़ी से मार कर इस तरफ खोलना दोस्तों, इस तरफ, ठीक है दोस्तों। ठीक है, इस तरफ ऐसे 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 खोलना दोस्तों। देखो कैसे बाहर हो रहा है दोस्तों, ठीक है। ऐसे पूरे इसके कटोरी को बाहर निकालना है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। कैसे इसमें से छर्रे निकल रहे हैं, पूरा ख़राब हो चुका है। देखिए ये, इसको यहाँ रखते हैं। इसका रॉड को बाहर निकालते हैं। देखो कैसे यहाँ पे गहरा हो गया है नहीं। देखो ख़राब हो चुका है। इसको हम चेंज करने वाले हैं, ठीक है। अब उसके उस पार का कटोरी को निकालेंगे। इस पाने की मदद से हम लोग इसको खोलेंगे। उस पार्क में पाना नहीं लगता, छीनी हथौड़ी लगते हैं, छीनी लगते हैं और सुंभा भी लग सकता है। देखो दोस्त, इसे हम लोग ऐसे इस पानी की मदद से इस पार खोलेंगे। ये जस्ट उल्टा रहता है दोस्त, ठीक है। ऐसे पूरे इसको ऐसे खोल लो। उसके बाद ढीले होगा तो इसको हाथ से बाहर निकाल लो, ठीक है। आज का हमारा टॉपिक बहुत अच्छा बनने वाला है। क्योंकि मेन चीज़ यही होता है दोस्तों साइकिल का। बहुत जल्दी बिगाड़ जाता है, तो फिर बहुत दिन बाद भी बिगड़ता है नहीं। तो इसको चेंज करवा लिया करो। अब चेंज करवाने जाने का ज़रूरत नहीं, अब खुद घर में लाके खुद इसे कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। इसे कटोरी में रख देते हैं और इसे देखिए दोस्तों, अच्छे से इसे क्लीन कर चुके हैं। अब चलते हैं इसका बॉटम और ग्रीस छर्रे को लाने का। यह छर्रा दोस्तों, जो छर्रा लगेगा, ये छर्रा है दोस्तों। देखिए चक्के में सामने पीछे वाले में उसी छर्रा कटोरी का मतलब छर्रा है, ये इसमें भी लग जाएगा दोस्तों। घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये है हमारा ग्रीस डब्बा, थोड़ा बेस्ट में कल के लिए ये मस्त है। मैं बाइक के लिए लाया था, लेकिन इसी में यूज कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। चलो ठीक है। अब ये देखिए दोस्तों, ये वही दिखा चुका हूँ। बॉटम स्टील का है दोस्तों, बेस्ट है। मैं स्टील का चलाता हूँ, स्टील बहुत लंबा टाइम चलता है, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग को जैसे देख लेना, बजट के हिसाब से साइकिल स्टोर में मिल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसे चलो फिट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये छर्रा अब ग्रीस लगकर रेडी हो चुका है। इसके बाद इसको यहाँ पर लगा देते हैं अच्छे से, कस देना पूरा इसको। उसके बाद फिर उस पार से कसेंगे। इस पाने की मदद से इसको टाइट कर देते हैं पूरा दोस्तों। उसके बाद अच्छे से टाइट कर देना। अब उसके बाद दोस्तों इस पार से इसको रॉड को मतलब घुसा दो। इस पार से रॉड निकल गया दोस्तों। उसके बाद इस कटोरी को इधर से घुसाकर
आराम से इसे कस दो दोस्तों, पूरा आराम से, ठीक है। उस पार को इधर खींचकर, एक हाथ से इधर खींचकर एक हाथ से इधर कसो इसको। उसके बाद पूरा कसने के बाद, इसे अच्छे से कसने के बाद इसको डग है या नहीं उसको चेक कर लेना और अच्छे से सेटिंग कर लेना दोस्तों, क्योंकि हथौड़ी पड़ेगा तो थोड़ा ढीला हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद इस चूड़ी को इसमें कस दो, ठीक है दोस्तों, और इसको पूरा टाइट कर दो। यहीं से खुलता है, यहीं से टाइट होता है और यहीं से मतलब डग भी बनता है, ठीक है। इसे अच्छे से छीनी हथौड़े के मार से टाइट कर दो। ये टाइट हो चुका है। अब इसके बाद हम लोग कहेंगे इसको क्रेंक को इसको इस पार लगाएंगे। अब इस क्रेंक को इसमें घुसा दो दोस्तों, इसमें घुसा दो। ये फिट हो चुका है दोस्तों। अब उस पार का गियर को करेंगे, गियर को लगा देंगे। ये कंप्लीट लग गया दोस्तों। अब उसके बाद हमारा बच गया है जो है चेन। देखिए दोस्तों, ये पूरा कंप्लीट हो चुका है। ऐसी आप लोग घर पे भी कर सकते हो। तो ऐसी मतलब वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए दोस्तों। हाँ दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा दोस्तों हमें कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि हम लोग ऐसे वीडियो साइकिल और बाइक का रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखे होंगे, उसके लिए धन्यवाद दोस्तों मेरे तरफ से। तो आप लोग ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलना दोस्तों, और लाइक कर देना दोस्तों पसंद आया।